हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका क्यांस टच चैनल पे। और आज मैं एक अलग ही तरीके की एम्पलीफायर आई हुई है मेरे पास। तो ये देख सकते हो, ये बंदा है कोई बाहर का। ये अपने है जो आगरा की साइड इसने मॉडिफाई करवाया था एक टेम्पो को, उसमें उसने ये फिट किया है और मैंने इसको खोल दिया था पहले ही। तो इसमें है जो ट्रांजिस्टर प्लेट बता दूं मैं आपको कि 1943 और 5200 वाली ट्रांजिस्टर प्लेट इसमें यूज की है, जो हमारा बोर्ड भी चल रहा है। और साथ ही है जो उसके ग्राउंड और प्लस और माइनस जो वोल्टेज सप्लाई होती है 35 0 35 या 24 0 24 जो भी है वो इसमें यूज की है। और इसमें अलग से डीसी कन्वर्टर द्वारा इसमें कनेक्शन दिया है। तो इसमें ज़्यादा कोई प्रॉब्लम है नहीं। मैं आपको अभी एक बार प्रॉब्लम को दिखा देता हूँ कि इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है। वैसे मशीन एम्पलीफायर है जो ऑन तो हो रहा है, लेकिन थोड़ा सा साउंड भी ज़्यादा दे रहा है और इसने स्पीकर जला दिए। तो हम चेक करेंगे कि किस वजह से, क्या प्रॉब्लम होने के कारण है ये साउंड दे रहा है, क्या प्रॉब्लम हो सकती है। तो हम इसको पहले ऑपरेट करते हैं एम्पलीफायर को। तो मैं लाइट देने जा रहा हूँ। मैं आपको बता दूँ कि इसके मैंने स्पीकर के तार लगा रखे हैं। अब इसको हम चला के भी चेक करेंगे क्या क्वालिटी है, कैसे नहीं देता है। क्या बात, तार लगा, तार लगा। तो अभी हम इसमें लाइट दे रहे हैं। ये मैंने 12 वोल्ट है इसमें इनपुट कर दिया। आवाज़ आ गई होगी आपके पास में, लेकिन ये देख सकते हो ये साउंड बहुत ज़्यादा आ रहा है इसका। और ये साउंड आया तो धूं धूं करने की आवाज़ है। जो हम देखें तो इसमें से कंप्लीट हो रहा है, लेकिन हमें छोटा सा कार्ड दिखा है कि हमारा जो ब्लूटूथ पैनल होता है, ये देख सकते हो ये हमारा ब्लूटूथ पैनल, उसका ग्राउंड तार है जो टच नहीं है। ये ग्राउंड तार हट चुका था। तो हम पहले इसको लगा के चेक करेंगे कि ये कहाँ से चल पाता है कि नहीं चल पाता है। ये देख सकते हो 2 तार हटे हुए हैं मेरे पास ब्लैक। तो पहले इसको ग्राउंड से टच करते हैं। तो ये देख सकते हो ग्राउंड को टच करने के बाद में हमारा ये बिल्कुल सराउंड है जो बिल्कुल ऑफ हो जाता है। तो पहले हम इसको सोल्ड करते हैं और फिर इसको दिखाएंगे आपको चला के भी। तो मैंने सोल्डर है जो गर्म कर लिया है और अभी मैं इसको सोल्ड करके दिखाता हूँ। इसमें थोड़ा सा साउंड आ रहा था तो साउंड को कंट्रोल करेंगे हम। धूम धूम की आवाज़ थोड़ी ज़्यादा ही आ रही है, पहले हम इसको कंट्रोल करेंगे और इसको चला के देखेंगे कि इसके दोनों चैनल चल रहे हैं कि नहीं चल रहे। मेरा सोल्डर गर्म हो चुका है दोस्तों। मैं 60 वाट सोल्डर यूज़ करता हूँ। और ये देख सकते हो आपको बिल्कुल ही साउंड बिल्कुल ऑफ हो चुका है हमारा प्रेजेंट में। और दूसरा जो लेफ़्ट राइट वॉल्यूम देता है वो वाला तार भी कट चुका था हमारा। इसमें 2 तार की प्रॉब्लम आ रही थी। तो हम इसको पहले कनेक्ट करते हैं। तो ये मैं दोनों तारों कनेक्ट कर चुका और मेरा मोबाइल मैं कनेक्ट कर चुका हूँ। तो अब हम सॉन्ग चला के चेक करते हैं। हरि ठेकादार प्रकाश जी की माला नबी देगी। छोरी मारो अब कुण धनी बड़ा गोरी तू कोई और तो दोस्तों हमारा एम्पलीफायर कंप्लीट रेडी हो चुका है। इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं थी। इसमें थोड़ा सा साउंड की प्रॉब्लम आ रही थी, सर की आवाज़ आ रही थी, तो ग्राउंड से टच नहीं था। और हमारा अभी तक बोर्ड कंप्लीट है और हम अभी इसके स्पीकर को जो बनाते हैं और फिर इसको कंप्लीट दे दिया जाएगा। थैंक यू दोस्तों।